हे लखनवाइट्स। तो आज मैं आई हूँ अपनी फैमिली के साथ नवाब वाजिद अली शाह जूलॉजिकल गार्डन, बेटर नोन एज लखनऊ ज़ू। तो चलिए देखते हैं। ट्रेन चली जाएगी। ऑक्यूपाई में येलो पैरेट। इसकी पूरी जिंदगी जिंदगी है। ये तो जा रहा पानी में बार बार
गड्ढा है ना, कैसे आप ये जो आलू जैसा लग रहा है ना। बियर वो अपना जानती हो क्या देख रहा है, अपना फेस देख रहा है उसी में, उसको मिरर इमेज है दिख रहा है अंदर से ना, उसको दिख रहा होगा अपना फोटो, और नीचे देख के जानता हूँ एक और बियर है अंदर, इसीलिए वो घूम रहा है उसको। अपनी बाल तोड़ रहा है तो शैम्पू गया इसलिए।